आज मैं आपको दूंगी 5 ऐसी घरेलू टिप्स जिससे आप बच्चे की कफ को घर पे ही बेहतर कर सकते हैं। सबसे पहले तो ये कि आप बच्चे की हाइड्रेशन को मेंटेन करें, ज़्यादा से ज़्यादा उसको लिक्विड इंटेक दें, पानी ज़्यादा से ज़्यादा उसको पिलाएं नीम कुनकुना करके। दूसरा ये कि आप बच्चे को सूप्स पिला सकते हैं, चिकन कॉर्न सूप्स वगैरह आप बच्चे को दें, उसमें थोड़ी सी अदरक या जो है काली मिर्च उसमें थोड़ा सा मिलाकर आप बच्चे को दें, उससे बच्चे को काफ़ी रिलीफ मिलता है। दूसरा ये कि जो कि बहुत ही कॉमन है, हर घर के अंदर यूज़ होता है, शहद वाकई इफ़ेक्टिव है, लेकिन यहाँ मैं आपको क्लियर करती चलूँ कि शहद जो है 1 साल से कम उम्र बच्चों में बिल्कुल नहीं देना है, क्योंकि इसमें कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो बोtulism नाम की रेयर डिजीज़ को पैदा करते हैं। सो जो है आप 1 साल से ऊपर बच्चों के अंदर शहद दे सकते हैं, इससे बच्चे को काफ़ी आराम मिलेगा कफ में। बच्चे को आप गागल से करवा सकते हैं, उसमें थोड़ा सा नमक ऐड करके एटलीस्ट 3 से 4 बार आप बच्चे को गागल्स करवाएं, इससे भी काफ़ी रिलीफ मिलेगा। नेज़ोस्टाइन ड्रॉप्स आप बच्चे के यूज़ करें दोनों नॉस्ट्रल्स में, उससे भी बच्चे की